जी अस्सलाम वालेकुम। ये एलईडी लाइट है, फ्लड लाइट। ये पैनल को अभी हमने रखा है सुबह 7:30 बजे के टाइम। अभी धूप इस पे नहीं आई। उसके बावजूद आप ये देखें कि इसने लाइट को चार्ज करना शुरू कर दिया है। ये जो रेड लाइट है वो शो कर रही है कि ये चार्ज हो रही है। और जब ये चारों लाइटें रेड हो जाएंगी तो इसका मतलब है कि ये लाइट कंप्लीट चार्ज हो जाएगी। अच्छे साइज़ का ये सोलर पैनल है और ये बड़े अच्छे तरीके से चार्ज भी कर रहा है।